आज क्या खाएं हम? यार कुछ भी खा ले, वो मोमोज नहीं खाने मेरे को। तो फिर वो खाएगा क्या, वो गोल गोल पोटैटो टोर्नेडो? अरे ये पोटैटो ही तो है, मेरे को पसंद नहीं है गोल गोल, होता तो आलू ही है ये। अरे ये मस्त होता है, एक बार खा के तो देख, नहीं अच्छा लगेगा तो मैं खा लूंगी सारे। ये ले आ गए, खा लेगी सारे? हाँ हाँ खा लूंगी, तेरे को तो नहीं खाने ना? यार एक पीस तो तूने कहा था तू खिलाएगी। हाँ एक पीस तो तू खा ही सकता है, ये ले लास्ट वाला ले ले बस। बस इतना सही? कितना यमी है। यार ये तो कुछ ज्यादा ही मजे लेके खा रही है, कुछ करना पड़ेगा। जब तक इसकी आंखें बंद है मैं ये पानी की बोतल छुपा देता हूँ। ओए मिर्च लग गई, पानी की बोतल कहाँ है, यहीं तो पड़ी थी। वो तो मैंने पी ली, तो अपने लिए और ले आजा। मिर्च लग गई, मिर्च लग गई। हाँ अब ठीक है, ये सारा का सारा मैं खा लेता हूँ। अरे यार बहुत स्वादिष्ट है यार। हाँ अब थोड़ा ठीक लग रहा है। तू सारा खा गया? हाँ यार बहुत टेस्टी थे। तू तो कह रहा था तेरे को नहीं खाना ये।